प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। आज ये आपकी इंग्लिश टाइपिंग की दूसरी क्लास है। इससे पिछले वीडियो में हमने होम की के इंग्लिश टाइपिंग के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट और बेसिक रूल को कवर किया है। अगर आपने इससे पिछली वीडियो नहीं देखी है तो आप सक्सेस रथ कंप्यूटर सेंटर के यूट्यूब चैनल पर जाकर आप प्लेलिस्ट में इंग्लिश टाइपिंग की प्लेलिस्ट में जाकर आप वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पिछले वीडियो में हमने यहाँ पर ए एस डी एफ को कवर किया और साथ में एक सेमीकोलन एल के और जे को कवर किया था। आज हम इस वीडियो में यानी एक्सरसाइज 2 जो है उसमें जी और एच को भी कवर करेंगे, जिसके लिए जिस उंगली से आपने एफ को प्रेस किया था उसी उंगली से आपको जी को प्रेस करना है और जिस उंगली से आपने जे को प्रेस किया था उसी उंगली से आपको एच को प्रेस करना है। यानी कि अब जो आपकी एक्सरसाइज बनेगी, एक्सरसाइज 2 में आपको ए एस डी एफ और जी और साथ में आपका सेमीकोलन एल के जे और एच होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज हम इस एक्सरसाइज को। उसके लिए हमारे पास यहाँ पर है एक्सरसाइज 2। तो आपकी जो उंगलियां हैं होम की पर, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था उसी तरीके से रहेंगी। तो आपको ए एस डी एफ जी स्पेस सेमीकोलन एल के जे एच, इसी तरीके से आपको ये पूरी एक्सरसाइज कवर करनी है और हर एक्सरसाइज के आपको कम से कम 5 पेज भरने हैं और अगर आप 5 से अधिक करते हैं तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात है। तो कम से कम 5 पेज तो आप ज़रूर भरें। तो ये आपकी दूसरी क्लास है। उम्मीद करता हूँ कि ये आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपको हमारी वीडियो कैसी लगती हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिएगा। थैंक यू।